मेलघाट क्षेत्र में आयोजित होने वाली पशु प्रदर्शनी प्रक्रिया में स्थानीय किसान एवं पशुपालकों को प्राथमिकता देनी चाहिए जिसमें उनका पशुपालन के प्रति अधिक उत्साह बढ़ेगा पशु प्रदर्शनी के तरफ किसान और पशुपालकों की उत्सुकता बनी रहेगी ऐसे प्रतिपादन क्षेत्र के विधायक राजकुमार पटेल द्वारा व्यक्त किया वे मेलघाट की सबसे लोकप्रिय मोती माता यात्रा में जिला परिषद पशु संवर्धन विभाग की ओर ऐसी पशु प्रदर्शनी आयोजित की गई थी जिसमें बतौर प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित होकर बोल रहे थे इस दौरान मंच पर जिले की सांसद नवनीत राणा विधायक राजकुमार पटेल मोती माता यात्रा अध्यक्ष रोहित पटेल पंचायत समिति गट विकास अधिकारी बाला साहब रायबोले सहायक गटविकास अधिकारी मयूर दलाल सरपंच जमुना सावरकर मोतीमाता संस्थान अध्यक्ष हिरालाल मावसकर रमेश जायस्वाल मोतीमाता यात्रा सचिव जगदीश हेकडे पूर्व अध्यक्ष रामगोपाल मावसकर प्रभारी सहायुक्त पशुसंवर्धन डॉक्टर असवार जिल्हा पशुसंवर्धन अधिकारी डॉक्टर पुरुषोत्तम सोलंके पशुसंवर्धन विकास अधिकारी डॉक्टर अशोक गोंडिक पशु संवर्धन विकास अधिकारी डॉक्टर मनोज आडे पुलिस पटेल संदीप नेवरे दुर्योधन जावरकर आदि अतिथिगण मंचासीन थे कार्यक्रम में, में मेलघाट सहित जिले से पशुपालकों ने अपने पशुओं का प्रदर्शन किया जिसमें पशुपालकों के पशुओं का विजेता के रूप में चयन कर इस प्रदर्शन में प्रदर्शन किया गया पहला एवं दूसरा तीसरे क्रमांक पर रहे पशुओं के मालकों को अतिथियों के हस्ते बख्शिश प्रमाण पत्र शील्ड आदि पुरस्कार देकर नवाजा गया किसान एवं पशुपालकों के लिए चलाई जाने वाली सरकारी कल्याणकारी योजना के संदर्भ में जिला पशु संवर्धन अधिकारी डॉक्टर पुरुषोत्तम सोलंके द्वारा प्रस्तावना में विविध जानकारी दी गई। मोती माता यात्रा में जिला परिषद पशु संवर्धन विभाग की ओर से आयोजित पशु प्रदर्शनी में पशुपालकों द्वारा लाए गए पशु आकर्षण का केंद्र रहे वही कार्यक्रम में वही कार्यक्रमों में पशुओं के पालन पोषण सुंदरता को लेकर पशुपालकों की अतिथियों ने प्रशंसा भी की पशु प्रदर्शनी कार्यक्रम सफलता के लिए पशु संवर्धन विभाग अमरावती पशु वैद्यकीय महाविद्यालय नागपुर एवं कृषि विज्ञान केंद्र दुर्गापुर के तत्वावधान में सफल प्रयास चलाए गए मी डॉक्टर पुरुषोत्तम सोलंके जिला पशु संवर्धन अधिकारी जिला परिषद अमरावती बेड़ाटीन सर्व पशुपालक आह्वान कर खुरी पाय खुरी एफ एम डी या लसीकरण सध्या सुरू आहे त्यांनी आपल्या प्रत्येक जनावरांना लसीकरण करून घ्यावे जेणेकरून हा रोग जनावरांना होणार नाही व आपले अमूल्य जे जनावरं आहेत त्यांची निगा राखण्यात येईल तसेच आपल्या प्रत्येक जनावरांच्या कानाला बिल्ला मारून तो एन डी नॅशनल डिसीज एन डी एल एम या ॲपवर अपलोड करावे जेणेकरून आपला पशु आपल्याला कुठेही जरी गेला भारतात तरी तो त्या जसं आधार कार्ड शेतकऱ्यांचं असतं किंवा माणसांचं आहे त्याप्रमाणे जनावरांचं ते आधार कार्ड होईल याची आपण सगळ्यांनी फायदा घ्यावा तसेच नॅशनल लाईफस्टॉक मिशन या अंतर्गत ज्या योजना केंद्र शासनामार्फत राबवण्यात येत आहे त्यात जास्तीत जास्त लोकांनी लाभ घ्यावा व आमच्या जवळच्या पशुवैद्यकीय दवाखान्याला भेट देऊन सगळ्यांना अर्ज करण्याची विनंती करण्यात येत आहे शेख सुलेमान मेमन शकील अहमद के साथ जुगल किशोर जायसवाल विदर्भ न्यूज़ धारणी